एचएमपीवी को लेकर पिछले 2-3 हफ्तों तक मीडिया ने ऐसी हाइप क्रिएट की कि गले में जरा सी भी किचकिच होने पे सबको कोविड का डेजावू होने लगा। बट हम में से कई लोग जरा सा भी जुकाम, सोर थ्रोट या बॉडी पेन होने पे सीधे एंटीबायोटिक्स ठूस ठूस के खाते हैं बिना प्रिस्क्रिप्शन के, और चलते चलते सीवियर इन्फेक्शंस में जब डॉक्टर्स को एंटीबायोटिक्स देने ही पड़ते हैं, ये हम पे असर ही नहीं करते ड्यू टू एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस। सो दोस्तों, देयर इज नो हार्म इन ट्राइंग बेसिक इनिशियल होम रेमेडीज जब हमें लगने लगे कि हम बीमार पड़ने वाले हैं। अगर ठीक हुआ तो वेल एंड गुड, बट बिना डॉक्टर्स प्रिस्क्रिप्शन के कोई दवाई या सप्लीमेंट्स ना लें। बाय द वे, ये वो काढ़ा है जो मैंने कोविड के टाइम से बनाना शुरू किया था व्हेनेवर वी फेल्ट स्क्रैची थ्रोट या कॉफ। इट्स एन इंस्टेंट रिलीफ जो आप 6 महीने के ऊपर वाले बेबी को भी दे सकते हैं। रेसिपी कैप्शन में है और मेरी बात सही लगी तो फॉलो कर लो, ऐसे और डिस्कशंस करेंगे।